सुरजशहरना கமेला दरवाजा ખાતે ટેમ્પો ચાલક વેલ્ફેર એસોસિએશન દ્વારા કોમી એકતાના સંદેશા સાથે ईद મિલન કાર્યક્રમ યોજાયો હતો ईद મિલન કાર્યક્રમમાં કાપડ વેપારીઓની સાથે હિન્દુ મુસ્લિમ સમાજના કાર્યકરો ઉપસ્થિત રહ્યા હતા સુરજશહેરમાં கமેલા દરવાજા ખાતે વર્ષોથી માનવતાભર્યા અનેક સંદેશાઓ સાથે ટ્રાફિક પોલીસ તંત્રની સાથે ખબેથી ખબે મળી ટ્રાફિક અવરનેસનો કાર્યક્રમ કરી જરૂરત مند લોકોને હરહમેશ મદદરૂપ થતા ટેમ્પો ચાલક વેલ્ફેર એસોસિએશન દ્વારા રમઝાન ઈદના તહેવાર ઈદની શુભકામનાઓ પાઠવી હતી વધુમાં શહેર અને આખા દેશમાં એકતા અને ભાઈચારો બની રહે એ વાત પર ખાસ ભાર મૂક્યો હતો આ કાર્યક્રમમાં ઉપસ્થિત મહેમાન શ્રી કૈલાસ હકીમ ફોજ પ્રમુખ ગૌરક્ષા મંચના પ્રમુખ ધર્મેશભાઈ ગામીલ डॉक्टर विजय भाई अनिल भाई दुबे साथ मुस्लिम बिरादरों के साथे रही कार्यक्रम ने सफल बना आज हमारे कपड़ा बाजार के साथ जुड़ा हुआ एक बहुत प्रमुख घटक है हमारा टेम्पो एसोसिएशन जिसके प्रमुख है हमारे अयुब भाई और हमारे जो मुस्लिम भाई आज जो ईद मुबारक का एक कार्यक्रम रखे हैं हमारे रिंग रोड के ऊपर इस मुबारकबाद देने के लिए पूरी फोस्टा की टीम जैसे इस अयुब भाई ने आमंत्रित किया कि फोस्टा की टीम आएगी हमारी प्रमुख संस्था है तो हमें ये सुन के बड़ा अच्छा लगा और हम भाइयों को गले मिलने के लिए पूरी फोस्टा की टीम ईद मुबारक देने के लिए आज हम यहाँ पहुँचे हैं आज जब जब रिंग रोड के ऊपर कोई भी धार्मिक आयोजन हुआ है तब हमें ऐसा कभी नहीं लगा कि हमारे मुस्लिम भाई हमसे दूर हैं तो इस कपड़ा व्यापार में कभी भी हमें हिंदू मुस्लिम का फ़र्क लगा नहीं और आज जैसे ही पूरी टीम को पता लगा कि अयूब भाई ने इनवाइट किया है तो सब लोग आज यहाँ पे मुबारकबाद देने मुस्लिम भाइयों को देने यहाँ पहुँचे हैं बहुत प्यार मिलता है बहुत अच्छा लगता है ऐसे लगता है कि विविधताओं में भारत आज भी एक है पूरे भारत और हिंदुस्तान की प्रोग्रेस और एकता ये सिर्फ इस सभी धर्म प्रेमियों की वजह से है हम सर्व धर्म का आदर करते हैं सर्व धर्म समभाव के हिसाब से आगे बढ़ना चाहते हैं और आज भारत पूरे विश्व की आज ऐसी नज़र में है कि पूरे विश्व में भारत ही एक जिसमें अलग अलग धर्मों के लोग रहते हुए एक विचारधारा के साथ आगे बढ़ते हैं यही भारत की एकता का प्रतीक है हम सब मिल के भाई बंधु हमें सबको भाईचारे से रहना चाहिए कोई भी धर्म और कोई भी जैसे ऐसे त्यौहार आते हैं वो हमें भाईचारे से जैसे आज ये त्यौहार आया तो हम सब गले मिले तो कोई भी त्यौहार आता है हमें भाईचारे से रखने का संदेश देता है हमें एक साथ एकजुट होकर राष्ट्र की प्रगति भारत की उन्नति कैसे हम राष्ट्र धर्म निभा सकते उसकी उन्नति के हमें संदेश देता है जैसे रमजान न पवित्र महीना पूर्ण थोड़ा ઈદ આવી અને આજે ઈદનો ઉત્સવ ઉજવાઈ રહ્યો છે આ માન દરવાજા ખાતે જે રીતનો ઉત્સવ છે એ ટેમ્પો ચાલક એસોસિએશનના અયુબભાઈ અને એમના તમામ સભ્યો વતી એક શિરપુરમાનો કાર્યક્રમ રાખ્યો છે આજ આપણા દેશની ઓરખાણ છે આજ આપણા દેશની એકતા અને અખંડતા છે આ કાર્યક્રમની અંદર માનનીય લાલખાડ પઠાણજી અને બીજા અન્ય આગેવાનો હિન્દુ મુસ્લિમ તમામ પબના આગેવાનો ઉપસ્થિત રહ્યા છે અને આપણા દેશની એકતાને અખંડતા ટકાવી રાખવી હોય તો હંમેશા આ જ રીતના કાર્યક્રમો થવા જોઈએ જેમ આપણા દેશની અંદર તમામ ધર્મના લોકો પોતાનો જે પણ તહેવાર હોય એ બહુ ખુશીથી આનંદથી ઉજવી શકતા હોય છે આ જ રીતની પરંપરા ટકાવી રાખવાનો પ્રયત્ન ટેમ્પો ચાલક વેલફેર એસોસિએશને કર્યો છે એ ખૂબ સરાહનીય છે અને આ જ રીતના આપણે બધા ભાઈચારો ટકાવી રાખવાના પ્રયત્ન તમામે કરવા જોઈએ જય હિન્દ જય જય લાલખાન પઠાન માજી કોર્પોરેટર आज यहाँ पर हमारे एसोसिएशन के प्रमुख अयुब भाई वालों ने यहाँ पर सिर का प्रोग्राम रखा है आज हिंदुस्तान में पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक ही दिन पूरे हिंदुस्तान के अंदर ईद हो रही है नहीं तो हमेशा होता था चांद दिखेगा नहीं दिखेगा कोई कल करता था कोई करता। आज करता था लेकिन आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर आज ईद हुई है वो अवसर पे हमारे धर्मेश भाई कामिल ये एक हमारे हिंदू मुसलमान की एक मिसाल है कि हमेशा कोई भी हमारा प्रोग्राम होता है अयुब भाई का वो तो अयुब भाई के प्रोग्राम में ये शामिल होते हैं ये उनकी बहुत बड़ी बात है और आज देखे जा रहा है कि हिंदू मुस्लिम की जो चर्चा चल रही थी लेकिन एक मिसाल दिखाई जा रही है यहाँ पर हिंदू मुसलमान के लोग यहाँ पर सिर गुरमा पीने के लिए सब साथ में आए हैं तो मैं हमारे अयुब भाई को मुबारकबादित दूंगा कि इसी तरह से हमारे विस्तार के अंदर प्रोग्राम कर दे प्रोग्राम तो हमेशा करते हो अभी पंद्रह दिन पहले ही तारीख का भी प्रोग्राम उन्होंने किया था और अभी इसके पहले भी बहुत सब प्रोग्राम उन्होंने किए तो मैं अयुब भाई को मुबारकबाद दूँगा कि हमेशा इस तरह से प्रोग्राम करते आवे और डबल मुबारकबाद दूँगा हमारे धर्मेन्द्र गामित को क्या वो हमेशा हमारे प्रोग्राम में इस तरह से आते हैं मैं बार बार उनको मुबारकबाद दूँगा जय हिंद जय भारत जय गुजरात